हाय फ्रेंड्स, तो हमारे साथ है डॉक्टर नित्या और इनसे पूछते हैं कि इनको क्या दिक्कत हो रही है। पेशेंट ट्रीट करते हैं, इनको अपर बैक में काफ़ी स्टिफनेस फील हो रही थी। तो एग्जैक्टली क्या दिक्कत हो रही है? मेरे को नेक में स्टिफनेस फील हो रही है मूवमेंट करते टाइम, और अपर बैक में काफ़ी रिस्ट्रिक्शन है कि जब मैं मूवमेंट करती हूँ ड्यूरिंग ट्रीटिंग पेशेंट्स एज वेल, तब भी देर इज़ समथिंग अनकंफर्टेबल गोइंग ऑन इन माई अपर बैक। और ये कितने टाइम से हो रहा था? ये अभी 4-5 दिनों से हो रहा 4-5 दिन से हो रहा है। इसके अलावा कोई हेडेक या वर्टिगो वगैरह कुछ? है। नहीं, ऐसी कोई दिक्कत अभी नहीं हो रही। ठीक है, आप उल्टे लेट जाओ, मैं चेक कर लेता हूँ। फ्रेंड्स, इनका पोस्चर एनालाइज करते हैं और इसमें आप साफ साफ देख पा रहे होंगे कि जो इनकी राइट लेग है ये शॉर्ट है, और इस शॉर्टनेस की वजह से जो इनका लेफ्ट इलियम है ये पोस्टीरियर में गया हुआ है और लेग लेंथ इम्बैलेंस है। इनके अगर थोरैक्स में आप नोटिस कर रहे होगे तो जो इनका राइट साइड है थोरैक्स वो अब एलिवेटेड है और रोटेटेड है। अपर बैक भी स्टिफ है, ट्रेपेजियस में स्टिफनेस है, सुप्रास्पाइनेटस स्टिफ हो रखी है, और ये जनरली जो इनकी सीटी जंक्शन है वो सपोर्ट कर रही है इनके थोरैक्स को जो कि एलिवेटेड है। अब इसको अलाइन करते हैं, फिर चेक करते हैं कि क्या बेटर हो रहा है। नित्य, इधर करवट ले लो। उस साइड उल्टे। पेल्विक को बैलेंस करा, उसके बाद लेग लेंथ में चेक करते हैं। अभी इतना ज़्यादा चेंजेस नहीं आए हैं, तो यानी कि थोरैक्स में मिस अलाइनमेंट ज़्यादा। अब हम थोरैक्स को अलाइन करेंगे और फिर चेक करते हैं। रिलैक्स। इनके रिब्स को भी अलाइन करते हैं। अब सीधे लेट जाओ। ठीक है, अब नेक अलाइन करते हैं, फिर चेक करते हैं। रिलैक्स, रिलैक्स। अब पूरी अलाइनमेंट के बाद चेक करते हैं। अब आप देख पा रहे होंगे कि इनके दोनों पैर अब काफ़ी अलाइंड है और डिफरेंस भी नहीं है। और बिठा के एक बार चेक कर लेते हैं, बैठ जाओ। अब हल्का सा चल के देखो कैसा लगे। नेक नेक काफ़ी फ्री हो गई है मेरी, और बिल्कुल भी, और अपर बैक में पेन नहीं अपर बैक में पेन पर मुझे यहाँ पे हल्का सा स्टिफ लग रहा है। ओके। तो एक बार शोल्डर को लाइन करता हूँ, फिर चेक करता हूँ। रिलैक्स, डीप ब्रीथ, रिलैक्स, लूज। ठीक है, वॉक करो और फिर चेक करो। बेटर लग रहा है? काफ़ी बेटर लग रहा है। ठीक, ओके।